जहरीले कफ सिरप तमिलनाडु की एक कंपनी में बनाई जा रही थी और इस मामले के खुलासा होने के बाद फैक्ट्री पर ताला लगा हुआ है। कांचीपुरम में कफ सिरप बनाने वाली कंपनी से हमारे संवाददाता की ग्राउंड जीरो से एक रिपोर्ट दिखाते हैं, देखिए। हम इसी फैक्ट्री में हूँ जो श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स ने कोल्ड ड्रिफ कॉफ सिरप बनाए थे, जिससे 15 बच्चों का लाइफ को ले लिया है मध्य प्रदेश और राजस्थान में। अभी हम इस फैक्ट्री का आउटर यूनिट और इनर यूनिट कैसे लग रहे हैं देखने वाले हैं। एक केमिकल टैंक से जो बाहरी बड़ा है, एक ब्लू बड़ा टैंक्स में देखते रहते हैं कि केमिकल्स कैसे ओपन रहते हैं और उसके ऊपर इंसेक्ट्स मर के ऐसे ही ऊपर रहे हैं। यू कैन सी ये सब ऊपर ही है। उस पर ऊपर वेंडर टेस्ट लिखा है पर वो पेपर अभी नहीं है इस पे। इसमें फार्मेसी का नाम लिखा है, सैंपल्स कब लेके लिखा है बाहर, पर इसका इन्फॉर्मेशन और कुछ नहीं है। और यहाँ लिखा है अगस्त 2025 में मैन्युफैक्चर हुआ है, जिसने मई मंथ का मैन्युफैक्चर के बाद ये अगस्त 2025 का हुआ है। सैंपल्स जो जिसने द गवर्नमेंट यहाँ से ले लिया है, तमिलनाडु गवर्नमेंट, और इसी सैंपल्स है जो ऐसे बाहर ही पड़ा है। इसी सैंपल्स है कोल्ड ड्रिफ सिरप। और यहाँ से देख सकते हैं कि प्लांट का प्लान कैसे लगता है। प्लांट में वाटर सप्लाई की जगह ही नहीं है, सिर्फ एरिएशन टैंक दिया है और इसमें कलेक्शन टैंक है और क्लियर वाटर टैंक दिया है किसकी वाटर पाइप्स नीचे से जा रहा है और वहाँ ऊपर वेंटिलेशन का जगह नहीं दिया है। फिल्ट्रेट वाटर का टैंक है, पर आप यहाँ देख सकते हैं कि वाटर जैसे भी जाते हैं प्लास्टिक पाइप्स पे जाते हैं और वहाँ पाइप्स भी रूटे हुए हैं। और यहाँ का ये जो भी केमिकल्स जो पाइप से जाते हैं वो प्लास्टिक है और वो भी ब्रोकन है। इसमें देख सकते हैं कि इंसेक्ट्स जैसे भी अंदर जाते कंटामिनेशन कर सकते हैं और ऊपर ऐसे कोई एसी वेंटिलेशन नहीं है और बाहर ऐसे विंडोज ओपन खुले रहते हैं, इसलिए इंसेक्ट्स भी अंदर जाते हैं। इसलिए देख सकते हैं कि कॉफ सिरप्स ऐसे ही दूसरी जगह जो बनते हैं यहाँ से वो अच्छे वाला नहीं है और सेफ नहीं है, सिर्फ अनहाइजीनिक कंडीशन से हो रहे हैं। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में लगातार बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। कफ सिरप से अब तक 15 मासूमों की मौत हो चुकी है, तो वही कफ सिरप को कई राज्यों में बैन किया जा चुका है। मध्य प्रदेश की मोहन सरकार लगातार कफ सिरप से मौत मामले पर एक्शन भी ले रही है। बाकायदा लेटर लिखकर कफ सिरप बनाने वाली कंपनी पर शिकंजा कसा जा रहा है, देखिए रिपोर्ट। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। जहरीले कफ सिरप से अब तक 15 मासूमों की मौत हो चुकी है। ताजा घटना में सोमवार को मौत की सिरप ने तामिया निवासी नवीन ढेरिया की बच्चे की जान ले ली। कफ सिरप पीने से कई राज्यों में बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट जा पहुंचा है। सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर कर अदालत की निगरानी में विशेषज्ञ समिति के गठन की मांग की गई है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में किलर कफ सिरप की वजह से अब तक 15 बच्चों की जान जा चुकी है और अगर पूरे मध्य प्रदेश की बात करें तो ये आंकड़ा बढ़कर 17 हो गया है। और ये मामला इतना गंभीर है कि कोल्ड कफ सिरप प्रदेश में तो प्रतिबंधित कर ही दी है, कई और राज्यों में भी इस पर प्रतिबंध लगाया है। और अब इस मामले की गंभीरता को देखते हुए पूरा ये जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। इस मामले में जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, बाजार में मौजूद मौत की और सिरप सामने निकल कर आ रही है। अब छिंदवाड़ा में 2 और कफ सिरप खतरनाक पाई गई हैं। रिलाइफ और रेस्पीफ्रेश सिरप जानलेवा, डाइथिलीन ग्लाइकॉल मानक से कई गुना ज्यादा। दोनों सिरप पर तत्काल प्रभाव से लगाई गई रोक। बच्चों की मौत मामले ने तूल पकड़ा तो मोहन यादव सरकार की नींद टूटी। छिंदवाड़ा पहुंचकर उन्होंने खाना पूर्ति की और पीड़ित परिवारों से मिले। मुख्यमंत्री ने उच्च स्तरीय बैठक के बाद राज्य के ड्रग कंट्रोलर IAS दिनेश कुमार मौर्य को हटा दिया। इसके अलावा कुछ और अधिकारियों पर भी गाज गिरी। छिंदवाड़ा के औषधि निरीक्षक गौरव शर्मा निलंबित, जबलपुर के औषधि निरीक्षक शरद कुमार जैन निलंबित, उप संचालक खाद्य एवं औषधि प्रशासन शोभित कोस्टा निलंबित। वहीं छिंदवाड़ा के सरकारी डॉक्टर प्रवीण सोनी को 3 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। सीएम मोहन यादव ने कहा कि सभी दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
कफ सिरप से जो घटना घटी है, हमने इस पे कार्रवाई करते हुए जो तमिलनाडु की फैक्ट्री थी, उस फैक्ट्री की दवाइयों को भी बैन किया और हमने अपने स्तर पर जो कार्रवाई की है उसमें कुछ और अधिकारियों को आज मैंने अपनी कठोर कार्रवाई करते हुए कि मानवीय दृष्टि से हम किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे। खास करके मानवीय जीवन से जुड़े पक्ष हैं, छोटे बच्चों के लिए अगर ऐसी बात होना ये बहुत दुखद है। सीएम ने चिकित्सकों के संगठन और केमिस्ट एसोसिएशन को सहयोग करने के निर्देश दिए ताकि आवश्यक सावधानियां बरती जा सके। मध्य प्रदेश सरकार ने तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर्स को भी इन जानलेवा सिरपों के बारे में सूचित किया। कोल्ड ड्रिप सिरप की जांच रिपोर्ट में नमूने अमान्य पाए जाने पर तमिलनाडु में भी सिरप पर प्रतिबंध लगाया गया। सैंपल्स जो जिसने द गवर्नमेंट यहाँ से ले लिया है, तमिलनाडु गवर्नमेंट, और इसी सैंपल्स है जो ऐसे बाहर ही पड़ा है, इसी सैंपल्स है कोल्ड ड्रिप सिरप। और यहाँ से देख सकते हैं कि प्लांट का प्लान कैसे लगता है। जो भी केमिकल्स जो पाइप से जाते हैं वो प्लास्टिक है और वो भी ब्रोकन है। इसमें देख सकते हैं कि इंसेक्ट्स जैसे भी अंदर जाते कंटामिनेशन कर सकते हैं और ऊपर ऐसे कोई एसी वेंटिलेशन नहीं है और बाहर ऐसे विंडोज ओपन खुले रहते हैं, इसलिए इंसेक्ट्स भी अंदर जाते हैं। तो इसलिए देख सकते हैं कि कॉफ सिरप्स ऐसे ही दूसरी जगह जो बनते हैं यहाँ से वो अच्छे वाला नहीं है और सेफ नहीं है, सिर्फ अनहाइजीनिक कंडीशन से हो रहे हैं। मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूपी, दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल, मासूमों की मौत पर राजनीति भी कहां रुकने वाली थी। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा, छिंदवाड़ा के आंगन में बच्चों के शव पड़े हैं, सरकार की लापरवाही ने मासूमों की जान के साथ खिलवाड़ किया। उधर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने स्वास्थ्य मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की। बर्खास्त करना चाहिए स्वास्थ्य मंत्री को, बर्खास्त करना चाहिए। ड्रग्स का जो कंट्रोलर है उसको बर्खास्त करना चाहिए, पीएस स्वास्थ्य को बर्खास्त करना चाहिए, कमिश्नर स्वास्थ्य को, इनको करना चाहिए। ये एक डॉक्टर को बताने के लिए कि हमने कार्रवाई की और स्वास्थ्य मंत्री को छोड़ना चाहते हैं, आपकी जिम्मेवारी से बचना चाहते हैं। एक बात तो साफ है, सरकार और प्रशासन की चूक ने बच्चों की जिंदगियों के साथ खिलवाड़ किया। भजनलाल सरकार की लापरवाही मासूमों की जान पर भारी पड़ी। अगर वक्त रहते कार्रवाई की गई होती तो 15 जिंदगियां बचाई जा सकती थी। जहरीले कफ सिरप तमिलनाडु की एक कंपनी में बनाई जा रही थी और इस मामले के खुलासा होने के बाद फैक्ट्री पर ताला लगा हुआ है। कांचीपुरम में कफ सिरप बनाने वाली कंपनी से हमारे संवाददाता की ग्राउंड जीरो से एक रिपोर्ट दिखाते हैं, देखिए। हम इसी फैक्ट्री में हूँ जो श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स ने कोल्ड ड्रिप कॉफ सिरप बनाए थे, जिसने 15 बच्चों का लाइफ को ले लिया है मध्य प्रदेश और राजस्थान में। अभी हम इस फैक्ट्री का आउटर यूनिट और इनर यूनिट कैसे लग रहा है देखने वाले हैं। एक केमिकल टैंक से जो बाहरी बड़ा है, एक ब्लू बड़ा टैंक्स में देखते रहते हैं कि केमिकल्स कैसे ओपन रहते हैं और उसके ऊपर इंसेक्ट्स मर के ऐसे ही ऊपर रहे हैं। कैन सी ये सब ऊपर ही है, उस पर ऊपर वेंडर टेस्ट लिखा है पर वो पेपर अभी नहीं है इस पे। इसमें फार्मेसी का नाम लिखा है, सैंपल्स कब लेके लिखा है बाहर, पर इसका इन्फॉर्मेशन और कुछ नहीं है। और यहाँ लिखा है अगस्त 2025 में मैन्युफैक्चर हुआ है, जिसने मई मंथ का मैन्युफैक्चर के बाद ये अगस्त 2025 का हुआ है। सैंपल्स जो जिसने द गवर्नमेंट यहाँ से ले लिया है, तमिलनाडु गवर्नमेंट, और इसी सैंपल्स है जो ऐसे बाहर ही पड़ा है, इसी सैंपल्स है कोल्ड ड्रिप सिरप। और यहाँ से देख सकते हैं कि प्लांट का प्लान कैसे लगता है। प्लांट में वाटर सप्लाई की जगह ही नहीं है, सिर्फ एरेशन टैंक दिया है और इसमें कलेक्शन टैंक है और क्लियर वाटर टैंक दिया है, किसकी वाटर पाइप्स नीचे से जा रहा है और वहाँ ऊपर वेंटिलेशन का जगह नहीं दिया है। फिल्ट्रेट वाटर का टैंक है, पर आप यहाँ देख सकते हैं कि वाटर जैसे भी जाते हैं प्लास्टिक पाइप्स पे जाते हैं और वहाँ पाइप्स भी रूटे हुए हैं। और यहाँ का ये जो भी केमिकल्स जो पाइप से जाते हैं वो प्लास्टिक है और वो भी ब्रोकन है। इसमें देख सकते हैं कि इंसेक्ट्स जैसे भी अंदर जाते कंटामिनेशन कर सकते हैं और ऊपर ऐसे कोई एसी वेंटिलेशन नहीं है और बाहर ऐसे विंडोज ओपन खुले रहते हैं, इसलिए इंसेक्ट्स भी अंदर जाते हैं। तो इसलिए देख सकते हैं कि कॉफ सिरप्स ऐसे ही दूसरी जगह जो बनते हैं यहाँ से वो अच्छे वाला नहीं है और सेफ नहीं है, सिर्फ अनहाइजीनिक कंडीशन से हो रहे हैं। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में लगातार बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। कफ सिरप से अब तक 15 मासूमों की मौत हो चुकी है, तो वही कफ सिरप को कई राज्यों में बैन किया जा चुका है। मध्य प्रदेश की मोहन सरकार लगातार कफ सिरप से मौत मामले पर एक्शन भी ले रही है। बाकायदा लेटर लिखकर कफ सिरप बनाने वाली कंपनी पर शिकंजा कसा जा रहा है। देखिए रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। जहरीले कफ सिरप से अब तक 15 मासूमों की मौत हो चुकी है। ताजा घटना में सोमवार को मौत की सिरप ने तामिया निवासी नवीन ढेरिया की बच्चे की जान ले ली। कफ सिरप पीने से कई राज्यों में बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट जा पहुंचा है। सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर कर अदालत की निगरानी में विशेषज्ञ समिति के गठन की मांग की गई है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में किलर कफ सिरप की वजह से अब तक 15 बच्चों की जान जा चुकी है और अगर पूरे मध्य प्रदेश की बात करें तो ये आंकड़ा बढ़कर 17 हो गया है। और ये मामला इतना गंभीर है कि कोल्ड कफ सिरप प्रदेश में तो प्रतिबंधित कर ही दी है, कई और राज्यों में भी इस पर प्रतिबंध लगाया है। और अब इस मामले की गंभीरता को देखते हुए पूरा ये जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। इस मामले में जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, बाजार में मौजूद मौत की और सिरप सामने निकल कर आ रही है। अब छिंदवाड़ा में 2 और कफ सिरप खतरनाक पाई गई है। रिलाइफ और रेस्पीफ्रेश सिरप जानलेवा, डाइथिलीन ग्लाइकॉल मानक से कई गुना ज्यादा। दोनों सिरप पर तत्काल प्रभाव से लगाई गई रोक। बच्चों की मौत मामले ने तूल पकड़ा तो मोहन यादव सरकार की नींद टूटी। छिंदवाड़ा पहुंचकर उन्होंने खाना पूर्ति की और पीड़ित परिवारों से मिले। मुख्यमंत्री ने उच्च स्तरीय बैठक के बाद राज्य के ड्रग कंट्रोलर IAS दिनेश कुमार मौर्य को हटा दिया। इसके अलावा कुछ और अधिकारियों पर भी गाज गिरी। छिंदवाड़ा के औषधि निरीक्षक गौरव शर्मा निलंबित। जबलपुर के औषधि निरीक्षक शरद कुमार जैन निलंबित। उप संचालक खाद्य एवं औषधि प्रशासन शोभित कोस्टा निलंबित। वहीं छिंदवाड़ा के सरकारी डॉक्टर प्रवीण सोनी को 3 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। सीएम मोहन यादव ने कहा कि सभी दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कफ सिरप से जो घटना घटी है, हमने इस पे कार्रवाई करते हुए जो तमिलनाडु की फैक्ट्री थी उस फैक्ट्री की दवाइयों को भी बैन किया और हमने अपने स्तर पर जो कार्रवाई की है उसमें कुछ और अधिकारियों को आज मैंने अपनी कठोर कार्रवाई करते हुए कि मानवीय दृष्टि से हम किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेंगे। खास करके मानवीय जीवन से जुड़े पक्ष हैं, छोटे बच्चों के लिए अगर ऐसी बात होना ये बहुत दुखद है। सीएम ने चिकित्सकों के संगठन और केमिस्ट एसोसिएशन को सहयोग करने के निर्देश दिए ताकि आवश्यक सावधानियां बरती जा सके। मध्य प्रदेश सरकार ने तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर्स को भी इन जानलेवा सिरपों के बारे में सूचित किया। कोल्ड ड्रिप सिरप की जांच रिपोर्ट में नमूने अमान्य पाए जाने पर तमिलनाडु में भी सिरप पर प्रतिबंध लगाया गया। सैंपल्स जो जिसने द गवर्नमेंट यहाँ से ले लिया है, तमिलनाडु गवर्नमेंट, और इसी सैंपल्स है जो ऐसे बाहर ही पड़ा है, इसी सैंपल्स है कोल्ड ड्रिप सिरप। और यहाँ से देख सकते हैं कि प्लांट का प्लान कैसे लगता है। जो भी केमिकल्स जो पाइप से जाते हैं वो प्लास्टिक है और वो भी ब्रोकन है। इसमें देख सकते हैं कि इंसेक्ट्स जैसे भी अंदर जाते कंटामिनेशन कर सकते हैं और ऊपर ऐसे कोई AC वेंटिलेशन नहीं है और बाहर ऐसे विंडोज ओपन खुले रहते हैं, इसलिए इंसेक्ट्स भी अंदर जाते हैं। इसलिए देख सकते हैं कि कॉफ सिरप्स ऐसे ही दूसरी जगह जो बनते हैं यहाँ से वो अच्छे वाला नहीं है और सेफ नहीं है, सिर्फ अनहाइजीनिक कंडीशन से हो रहे हैं। मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूपी, दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल, मासूमों की मौत पर राजनीति भी कहां रुकने वाली थी। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा, छिंदवाड़ा के आंगन में बच्चों के शव पड़े हैं। सरकार की लापरवाही ने मासूमों की जान के साथ खिलवाड़ किया। उत्तर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने स्वास्थ्य मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की। बर्खास्त करना चाहिए स्वास्थ्य मंत्री को, बर्खास्त करना चाहिए। ड्रग्स का जो कंट्रोलर है उसको बर्खास्त करना चाहिए। PS स्वास्थ्य को बर्खास्त करना चाहिए। कमिश्नर स्वास्थ्य को, इनको करना चाहिए। ये एक डॉक्टर को बताने के लिए कि हमने कार्रवाई की और स्वास्थ्य मंत्री को छोड़ना चाहते हैं, आपकी जिम्मेवारी से बचना चाहते हैं। एक बात तो साफ है, सरकार और प्रशासन की चूक ने बच्चों की जिंदगियों के साथ खिलवाड़ किया। भजनलाल सरकार की लापरवाही मासूमों की जान पर भारी पड़ी। अगर वक्त रहते कार्रवाई की गई होती तो 15 जिंदगियां बचाई जा सकती थी।